आज हम डॉक्टर स्पेक्ट्रा में मरियम जी का फीडबैक शेयर कर रहे हैं। आइए सुनते हैं उन्होंने अपनी टिनाइटिस की प्रॉब्लम को कैसे ठीक किया। जी मरियम मैम, बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ अपना वीडियो फीडबैक शेयर करने के लिए। आप मुझे बताएंगी आपकी एज कितनी है और आप कहाँ रहते हो? मेरी एज 70 है और मैं मरोड़ मरोड़ अंडे ईस्ट में रहती हूँ। ओके, सो आपको ये टिनाइटिस की प्रॉब्लम कैसे स्टार्ट हुई और आपने कहाँ का डॉक्टर्स को दिखाया इसके लिए? मैं अचानक से मुझे टिनाइटिस की शुरू हो गई, फिर मैंने ईएनटी स्पेशलिस्ट को दिखाया, ओके, लेकिन कुछ फायदा नहीं हुआ। ठीक फिर है। गूगल किया, फिर मुझे टिनाइटिस थेरेपी का पता चला, जी, तो मैं विले पार्ले गई। ओके, वहाँ से फिर मुझे ये थेरेपी मिली, वो डिवाइस मैंने लिया हाँ जी। और उससे फायदा हो गया। तो अभी अगर मैं पूछूँ 100 में से कितना % बेहतर फील कर रहे हो आप? 99%। बस अभी कभी कभी चलने में थोड़ा वाइब्रेशन होता है, ओके। बाकी आवाज नहीं आती। हाँ, जैसे आपने अभी मार्च में स्टार्ट किया एंड इट्स जस्ट 2 मंथ ही हुए हैं आपको, एंड आप अभी ऑलमोस्ट स्टॉप कर चुके हो ना, क्योंकि आपको अभी आवाज़ नहीं लगता। हाँ, जी, मैं कह रही हूँ अभी आप स्टॉप कर चुके हो ना थेरेपी 2 महीने में, जैसे आपको 99% बेटर फील हो रहा है, तो अभी नहीं ले रहे हो ना? नहीं अभी मैं हाँ, ठीक थेरेपी है। नहीं ले रही। हाँ जी, तो मैम कोई साइड इफ़ेक्ट तो फील नहीं हुए आपको इस थेरेपी से कभी भी? साइड इफेक्ट में अभी मुझे बैक में कुछ लंप। नहीं, वो टिनाइटस की जैसे आप ये थेरेपी कर रहे हैं तो इसकी वजह से तो नहीं हुआ, बिकॉज इसमें मैंने आपको कोई साउंड नहीं दिया था, तो आपको किसी भी प्रकार का, हाँ, तो इसमें साइड इफ़ेक्ट तो नहीं लगा ना आपको, मैं वो पूछना चाह रही नहीं हूँ। जी, नहीं। तो जैसे आपको काफ़ी पेशेंट सुन रहे होंगे, तो आप उनको अवेयरनेस के लिए बताना चाहोगे जिसको टिनाइटस की समस्या हो वो कहाँ दिखाएं, इसके लिए किससे कंसल्ट करें? ये वीडियो को मैं सुनाई नहीं देता है जी। अच्छा, मैं पूछ रही हूँ मैम, जैसे आपको बहुत पेशेंट सुन रहे होंगे तो आप उन्हें बताना चाहेंगे अवेयरनेस के लिए कि वो अगर टिनाइटस हो तो कहाँ दिखाएं या क्या करें इसके लिए? हाँ, वो मैं इधर बॉम्बे में रहती हूँ, तो मुझे जी। ये विले पार्ले का मिला। हम्म। मैंने गूगल सर्च किया तो उधर में गई जी। और सब मुझे समझाया ये है। फिर दूसरे दिन मैंने डिवाइस लिया जी। और शुरू कर दिया। दिन में 3 बार मैं लेती थी, 15 मिनट, जी। 10 10 मिनट्स मिनट्स, हाँ जी। और 10 मिनट्स जी। लेती थी। जी। फिर धीरे धीरे कम होता गया तो मैंने कम कर दिया। अभी बिल्कुल ही नहीं है, बस थोड़ा चलने में होता है हाँ हाँ। वाइब्रेशन, लेकिन मैं डिवाइस नहीं लेती अभी। अच्छा, ठीक है मैम। काफी आराम है। बहुत बहुत शुक्रिया अपना फीडबैक देने के। एक लास्ट चीज़, क्या ये फीडबैक मैं अपने यूट्यूब पे डाल सकती हूँ मैम अवेयरनेस के लिए? ठीक है। ओके, थैंक यू मैम। ओके। ठीक है।